नमस्ते, जय हिंद। स्टैंडर्ड 9, सब्जेक्ट सोशल साइंस, लेसन नंबर 10, ऑर्गान्स ऑफ गवर्नमेंट। सो इन द प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस्ड सेंट्रल एग्जीक्यूटिव्स, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर्स, वाइस प्रेसिडेंट्स, दोज इन्फॉर्मेशन विच वी हैव डिस्कस इन द वीडियो नंबर 4। एंड इफ यू हैव नॉट वॉच द वीडियो, यू कैन फाइंड इन द प्ले लिस्ट ऑफ द चैनल्स। इवन आई हैव प्रोवाइडेड द लिंक फॉर द वीडियोज इन दिस वीडियो डिस्क्रिप्शन। Okay, in this video we are going to discuss state executives. This video we are going to discuss here are state executives. So executive at a central level and executive at a state level. Okay, so here we will discuss here about the governor, chief ministers, and some of the administrative executives regarding that. Okay, look, let's start the discussion of a state executive. Okay, state executive. So head of a country is is per the constitutions, head of a country is called as a president. Okay, and all the central executive, union executives, all the union administrations is carried out in the name of a president, but the real powers had a prime ministers. Now the governor, so that each state has the governor, and it is a governor is known as a head of a state. So that is a first citizen of a state. Okay, so considered the head of a state as per the constitution. So the governor is appointed by the president. Who appoint the governor? Governor हर एक state के अंदर जो governor होते हैं उसको appoint करने का काम कौन करते हैं? So that presidents और किसकी सलाह से appoint करते हैं? Council advised by the ministers, that council of ministers और prime minister की advice के हिसाब से वो governor को appoint करते हैं. Okay, so that president appoint the governor with the advice of a council of ministers. On the advice of a council of ministers, council of ministers, that central level ना, central level के जो ministers है, cabinet ministers, council of ministers, and that prime ministers, okay, headed by the prime ministers, who advise them to appoint the minister. Okay, so to appoint the governor, so president appoint the governors. So the president can appoint a person as a governor of more than one state. The president has a power to appoint the one person as a governor for more than one state. For governor ek se jyada state ke liye bhi wo appoint kar sakte, they can appoint the governor more than one state. Any citizen of India who is 35 years, so what is the qualifications for the governor? So age criteria is 35 years of age, and other rest of the qualification that we have discussed in the precedent and other part of that. So that baki sab qualification same aayegi, but age criteria 35, same. President is also has a 35 year of age or above, may be appointed as governor of a state. Another, the term period of a governor is 5 years. Most of all the parts is jitne bhi political executive hai, एक्सेप्ट राज्यसभा, राज्यसभा को छोड़ के जितने भी पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है उन सब का टर्म पीरियड 5 ईयर ही होता है. अगर वो अपनी पोस्ट से निकाले नहीं जाए तब तक उसका पीरियड, जनरल टर्म पीरियड है वो 5 ईयर का होता है. हावेवर गवर्नर कैन बी रिमूव, ओके, हावेवर ही होल्ड द ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ अ प्रेसिडेंट. सो ही हैज इन द ऑफिस विद द प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट एंड कैन बी रिमूव्ड. द गवर्नर कैन बी रिमूव ऑन द पोस्ट. गवर्नर अपने स्टेट से गवर्नर निकाला भी जा सकता है, और बिफोर एक्सपायरिंग द टर्म पीरियड 5 साल से पहले इफ द फाउंड इज इन एलिजिबल टू वर्क और मे बी वर्किंग अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन और मे क्रिएट काइंड ऑफ क्राइम्स और सम काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स राइज देट. सो प्रेसिडेंट्स कैन, प्रेसिडेंट हैज अ पावर टू रिमूव दैट बिफोर द एक्सपायरी ऑफ दैट टर्म्स. एंड दैट गवर्नर कैन बी ऑल्सो ट्रांसफॉर्म फ्रॉम वन स्टेट टू द अनदर स्टेट. ऐसा नहीं कि एक गवर्नर एक स्टेट को अपॉइंट कर दिया, एक सो वो गवर्नर को ट्रांसफर भी कर सकते हैं. दैट गवर्नर कैन बी ट्रांसफर फ्रॉम वन स्टेट टू द एनी अदर स्टेट एज अ गवर्नर. व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ अ गवर्नर? गवर्नर क्या करते हैं? लुक एट हियर, द गवर्नर इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल एंड फॉर्मल हेड ऑफ अ स्टेट, एज अ प्रेसिडेंट इज अ फॉर्मल हेड ऑफ अ स्टेट. सेम, द गवर्नर इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल एंड दैट वन ऑफ अ कॉल एज अ फॉर्मल हेड ऑफ अ स्टेट. All the executive powers of a state government are vested him, like it's all the union administrative works, all the union executive power is vested the president.
same that all the powers of a state government or states are given to the गवर्नर. सो गवर्नर को दिया जाए बट रियल रियल में वो गवर्नर उसको पावर को यूज नहीं करता. इन द बिहाफ ऑफ इट हु इज चीफ मिनिस्टर्स एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हु एक्सरसाइज द पावर्स ऑफ अ गवर्नर. सो ही अपॉइंट्स द चीफ मिनिस्टर्स ऑफ हु हैज अ क्लियर मेजोरिटी. सो इन द विधानसभा इलेक्शन इन स्टेट लेजिस्लेचर इलेक्शन लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन एनी पार्टी हु गेट द मेजोरिटी. सो इन दैट पार्टी दैट गवर्नर अपॉइंट द चीफ मिनिस्टर. उसके अंदर से एक पार्टी को लीडर अपॉइंट किया जाता है लाइक अ प्रेसिडेंट अपॉइंट द प्राइम मिनिस्टर द लीडर्स ऑफ अ पार्टी. सेम इन द स्टेट्स दैट गवर्नर अपॉइंट द चीफ मिनिस्टर्स एंड ही ऑल्सो अपॉइंट अदर मेंबर्स ऑफ अ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ऑन द एडवाइज ऑफ अ चीफ मिनिस्टर. लाइक इन द प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स आर अपॉइंटेड विद एडवाइस ऑफ अ प्राइम मिनिस्टर्स. सेम एट द स्टेट लेवल दैट इज द एडवाइस ऑफ चीफ मिनिस्टर्स. सबसे पहले चीफ मिनिस्टर को शपथ विधि करवाएंगे उसको भी अपॉइंट करेंगे एज फॉर्मली अपॉइंट करते हैं. और उसके बाद विद द काउंसिल्स ऑफ अ चीफ मिनिस्टर विद द एडवाइस ऑफ अ चीफ मिनिस्टर वो दूसरे जो काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर्स है दूसरे जो कैबिनेट मिनिस्टर से उसको अपॉइंट करते हैं. एंड ही अपॉइंट्स एडवोकेट जनरल्स एंड ही हैज अ पावर टू अपॉइंट द एडवोकेट जनरल. एडवोकेट जनरल्स दैट प्रोवाइड यू कैन कॉल एज अ so it provide a legal help to the chief minister and the cabinet of minister councils of minister ko as a legal help provide karne ke liye jo advocate general hote hain usko appoint kiya. generally advocate generals it's not in the parts of a court ke andar wo nahi hote lekin wo generally a political executive ko help karne ke liye hote hain jo legally some issues arise there. so chairmans द अदर कमिटी के जो चेयरमैन होते हैं उसको भी अपॉइंट करते हैं. सो मेंबर ऑफ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन दैट जीपीएससी गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन जो पब्लिक सर्विस कमीशन जो अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम कंडक्ट करते हैं उसके लिए भी उनको अपॉइंट किया जाता है. ही कंसल्टेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ही इज कंसल्टेड बाय सो हु प्रेसिडेंट दैट एडवाइस देम प्रेसिडेंट एडवाइस देम किसको एडवाइस करते हैं गवर्नर को टू अपॉइंट द जजिस ऑफ अ हाई कोर्ट. नो डाउट प्रेसिडेंट हैज अ पावर टू अपॉइंट द चीफ जस्टिस ऑफ अ हाई कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ अ सुप्रीम कोर्ट और दूसरे जो जजिस होते हैं उसके साथ में वो पावर गवर्नर को भी दिया जाता है. सो विद द एडवाइस ऑफ अ गवर्नर हाई कोर्ट के जजिस को अपॉइंट करते हैं सॉरी विद एडवाइस ऑफ अ प्रेसिडेंट गवर्नर है वो हाई कोर्ट के जजिस को अपॉइंट करते हैं. So governor has significant legislative power. There is a legislative power which are that. So he summons, procures the sessions of the state legislatures. So state legislature का जो session चल रहा है, जो monsoon, winter और any budget session है, उसको बंद भी करवा सकते हैं और उसको बुलाने का काम भी वो करते हैं. They can call the session and he can dissolve the state assembly. Same president has a power to dissolve Lok Sabha. Same it has a power to dissolve the state assemblies before the expiry of it of full terms 5 years complete होने से पहले. If it is not able to function it as per the constitution, so it can be that can be dissolved. So he can also issue the ordinance. Orders can be issued by the governor to the government. Orders भी issues किए जा सकते हैं ordinance अलग अलग type के. A bill passed by the legislative state legislature can become a law only after the governor assent. Like in a union legislatures. So at a central legislature, a bill which passed in the both the house Lok Sabha and Rajya Sabha, then it sent to the president assents. After president sign, it become an act. Same at a state. So this bill is related. This act is related to the only that state. Like Gujarat legislature ke andar jo act pass hoga, to Gujarat ke liye limit hoga. Lekin central ke andar jo pass hoga, that is applicable to all India, all the territories of India. But the bill which passed in state legislature is limited to the state boundaries. That political uski jo boundary wahan tak hi wo limit hai. And after the governor signs, after when the governor signed, that become an act. Look at here the photograph. First, Mehdi Nawaz Jung, first governor of Gujarat. He is the first governor of Gujarat. So Gujarat was established on 1st May 1916. Before it was a part of Maharashtra. Maharashtra and Gujarat was one of one state. बॉम्बे स्टेट से जाना जाता था. वो 1906 के अंदर विद महागुजरात मूवमेंट के साथ में इंदुलाल याग्निक ने जो शुरू की थी उसके साथ 1960 के अंदर गुजरात और महाराष्ट्र दोनों एक इंडिपेंडेंट स्टेट को डिक्लेयर किया गया. एंड उस टाइम सबसे पहले जो गवर्नर बने मेहदी नवाज जंग. ओके
अनदर करंट जो गुजरात के गवर्नर है कौन है, आचार्य देवव्रत, वो 22 जुलाई 2019 से अपॉइंट हुए हैं नाउ सिंस प्रेजेंटली इज अ गवर्नर ऑफ गुजरात आचार्य देवव्रत. ओके नाउ दैट सम अदर पावर्स ऑफ गवर्नर. सो द पोजिशन ऑफ अ गवर्नर इज इन द स्टेट लाइक ए सिमिलर ऑफ अ प्रेसिडेंट. Positions of a governor is like president at the central level and governor at the state level. So his powers actually exercised by the council of ministers, same the cabinet, so council of ministers of central council of ministers, they exercise the power of a president. Same here, the chief minister and the council of ministers, they exercise the powers of a governor. And governor can exercise certain powers independently. Same president has some independent power. Here is also governor also has some independent powers. And he is also one of a governor is also considered state official chancellors of all the universities. Of why that chancellors of a university ko governor ko bhi mana jata hai. And a governor can belong to any political party. Same said sorry a president cannot belong to any political party there. Okay, but a governor can belong to any political party. Same presidents, a president may belong to party but it not be members of a Lok Sabha or Rajya Sabha ka member nahi hona chahiye. Koi bhi state legislative assembly ka member nahi hona chahiye. पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग कर सकता है. सो बट आफ्टर असूमिंग द हिज पोस्ट एज अ गवर्नर हैज़ टू परफॉर्म ड्यूटीज फॉर्मली एंड इम्पार्शियली. सो आफ्टर जब गवर्नर कोई भी पार्टी से बिलोंग करता है, जब वो गवर्नर उसको अपॉइंट किया जाता है, दैट गवर्नर मस्ट बी परफॉर्म हिज ड्यूटी और हर हर एज अ ड्यूटी फॉर्मली और इम्पार्शियली उसको ड्यूटी करनी होती है. Now another the executive parts, the chief ministers and the councils of ministers. Okay, so chief ministers formally that appointed by the governor. Governor of a state appoint the chief ministers, and the governor appoints the leaders of the majority party as the chief ministers. Okay, after the governors with the advice of chief ministers, he also appoint the, he or she appoint as a some councils of ministers. Okay. And that chief minister is appoints as the leaders of majority party, any party, political party who get the majority in a state legislature, state legislative assembly, as a member of in the general elections. So in the general elections, उसके अंदर से जो majority party आई है उसके अंदर से एक leader को appoint किया जाता है as a chief minister. और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर मेजोरिटी नहीं आई तो कंबाइन पार्टी को होती है, जो एक दूसरे को पार्टी को कंबाइन कर कर एक गवर्नमेंट बनाते हैं, और उसके अंदर से जो भी लार्जेस्ट पार्टी है उसके अंदर से चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है. सो अदर मेंबर्स ऑफ काउंसिल्स मिनिस्टर्स आर आल्सो अपॉइंटेड, अदर काउंसिल्स मिनिस्टर्स दे आर आल्सो अपॉइंटेड बाय द गवर्नर बट ऑन द एडवाइस ऑफ चीफ मिनिस्टर. उसको एडवाइस करेंगे, पहले चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करेंगे. सो चीफ मिनिस्टर में बिलोंग टू एनी पोलिटिकल पार्टी दैट सॉरी नॉट एनी बट द पार्टी हु गेट द क्लियर मेजोरिटी. और इफ पार्टी नॉट गेट अ क्लियर मेजोरिटी, इट मे हैव द कॉम्बिनेशन ऑफ अदर पार्टीज, अदर पार्टी हु सपोर्ट इट एंड द पार्टी हु इज द लार्जेस्ट मेंबर्स इन दैट कॉम्बिनेशन फॉर्म्स दैट पार्टी. उसके पार्टी के अंदर से एक चीफ मिनिस्टर बनाते हैं एंड आफ्टर द चीफ मिनिस्टर अब बोलेंगे इसको एक गवर्नमेंट इसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर उसको इंक्लूड करना है. एंड द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ अ स्टेट इज कैरिड आउट इन द नेम ऑफ अ गवर्नर. सेम इज द सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन इज कैरिड आउट नेम ऑफ प्रेसिडेंट इन अ स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन इज कैरिड आउट इन द नेम ऑफ अ गवर्नर. सो इन रियालिटी द चीफ मिनिस्टर एंड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एंजॉय मोस्ट ऑफ द पावर्स ऑफ अ गवर्नर. का जितना भी पावर है वो जनरली कौन यूज करते हैं, चीफ मिनिस्टर यूज करते हैं. लुक एट द फर्स्ट सीएम ऑफ गुजरात 1961 में वॉज श्री जीवराम मेहता. जीवराम मेहता वॉज वन ऑफ दैट कैन कॉल एज अ फर्स्ट चीफ मिनिस्टर्स ऑफ गुजरात एंड फर्स्ट करंट चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात सीएम ऑफ गुजरात श्री विजय भाई रूपानी वॉज ऑन द पोस्ट ऑफ 7 अगस्त 2016 के बाद, और 2017 में जो जनरल इलेक्शन हुआ उसके बाद ही कंटिन्यूज हिज पोस्ट एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात. इन गुजरात द ऑफिस ऑफ अ चीफ मिनिस्टर्स
जो गुजरात के इनके जो चीफ मिनिस्टर की ऑफिस है एंड कैबिनेट मिनिस्ट्री की जो ऑफिस है वो न्यू सेक्रेटरीट है, जिसको न्यू सेक्रेटरीट और स्वर्णिम संकुल भी उसे बोला जाता है। एंड इट इज लोकेटेड इन द गांधीनगर, न्यू सेक्रेटरीट स्वर्णिम संकुल गांधीनगर। सो द गवर्नर एडमिनिस्टर ओथ ऑफ अ सीक्रेसीज, गवर्नर ओथ ऑफ अ सीक्रेसीज डन बाय द गवर्नर टू द चीफ मिनिस्टर्स एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एंड देयर बाय आफ्टर दे साइन द सेम ऑथ ऑफ सेक्रेटरी। शपथ विधि जो करवाने का काम है वो गवर्नर करवाते हैं एंड उसके पास साइन भी करवाते हैं रिटर्न के अंदर। सो इन द स्टेट कैबिनेट मिनिस्ट्रीज देर आर द फोर टाइप ऑफ मिनिस्टर्स। वन ऑज द कैबिनेट मिनिस्टर द काउंसिल, और कैबिनेट मिनिस्टर को हेल्प करने के लिए स्टेट लेवल के मिनिस्टर होते हैं एंड डेप्यूटी मिनिस्टर्स एंड अनदर लाइक पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज एक ज़्यादा अपॉइंट किए जाते हैं। फोर टाइप्स के मिनिस्टर होता है कैबिनेट। सो मेन काउंसिल मिनिस्टर होता है और कैबिनेट मिनिस्टर के अंडर उसको हेल्प करने के लिए स्टेट लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं, डेप्यूटी लेवल्स। ओके, एक पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी यहाँ पर एक ज़्यादा है। बाकी कैबिनेट स्टेट लेवल एंड डेप्यूटी यू ऑल्सो फाइंड दैट मिनिस्टर्स एंड सेंट्रल एग्जीक्यूटिव। ओके, इन यूनियन एग्जीक्यूटिव के अंदर भी ये तीन लेवल्स के मेंबर्स होते हैं। हियर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी एक अलग से मेंबर्स आता है, मिनिस्ट्री बताती है। ओके, सो द चीफ मिनिस्टर डिस्ट्रीब्यूट द पोर्टफोलियोज ऑफ अ कैबिनेट मिनिस्टर्स। चीफ मिनिस्टर्स एज अ पावर लाइक सेम प्राइम मिनिस्टर डिस्ट्रीब्यूट द पोर्टफोलियोज टू द कैबिनेट मिनिस्टर्स एट इन द यूनियन एग्जीक्यूटिव सेम। एंड स्टेट एग्जीक्यूटिव द चीफ मिनिस्टर डिस्ट्रीब्यूट दैट पोर्टफोलियो टू द कैबिनेट मिनिस्टर एट अ स्टेट लेवल। And he also present the issues of a policy making, transparent administrations and questions of the people at the central government. So the chief minister raised the issues of their states, like Vijay Rupani was the chief minister of Gujarat. See, facing the problems, they can raise the issues in the central government. To the central government, whether it's policy making, planning, or from administrations, good administration, the questions rise. It can be raised to the central government. And during the time of a calamity, a natural calamity like an earthquake, tsunamis, floods, at the time it's a duty of that government to provide the basic amenities. Amenities means basic facilities provided by the chief, that cabinet of minister, that governor, whatever the government is there. So love care and to the peoples is provided by the government. Now, administrative systems, administrative executive, like political executives and administrative executives are there. So we have also discussed in the previous that administrative executive. Now, these are the administrative executives at a state level. State level ke jo administrative executives are generally known as bureaucrats. How it works there? So political executives frame the various policies in the different fields. Who frame the policies? Legislature frame the rules and regulations so that now the legislatures then enforced by the departments of executives. Okay, so executive frames the various policies in the different fields, and the details and efficient implementation of these policies done by the administrative executive. So administrative, these are the bureaucrats, the government officers. We have already discussed detail in the previous videos. So that administrative executives that implement those policies and that planning which done by the politicals. Okay, and the administrative executive advise the guides and the state executives in the matters of a policy. Administrative executives वो पढ़े लिखे होते हैं, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव पढ़े लिखे नहीं होते, किसको समझ में नहीं, इस टाइप की भी हो सकते हैं, बट एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव दे हैव अ क्वालिफिकेशन, वो पढ़े हैं, दे हैव पास्ड सर्टेन कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन इंटरव्यूज, दे हैव लॉट्स ऑफ एक्सपीरियंस ऑफ द डिफरेंट सब्जेक्ट एंड दे वर एक्सपर्ट ऑफ द सब्जेक्ट। सो दैट एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव क्या करते हैं, दे एडवाइस टू एंड गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं किसको, पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को, जो लोगों ने इलेक्ट करके वहाँ पर 5 ईयर के लिए भेजा है। एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव परमानेंट होते हैं, उसको पॉलिसी बनाने के लिए आपको लगता होगा ये नेता ये सब पॉलिसी बनाते हैं, नेता लोग ये जो लीडर्स है पॉलिटिकल लीडर उतने में इतना दिमाग नहीं होता है कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव से उसको हेल्प लेनी पड़ती है उसके पास। सो वो उसे हेल्प करते हैं, मदद करते हैं पॉलिसी बनाने के, ऐसे ही समझ लो कि वही पॉलिसी बनाते हैं और नेता जो लीडर्स होते हैं वो उसे अप्रूव करते हैं।
So it provides required information and figure. All the information is gathered by the administrative executive, figures are provided to the political. However, the political executive is not bound to follow. Now, ऐसा भी होता है कि लेकिन political executive is more power than the administrative one. So it depends that political executive को जो policy, figures, जो जो information provide की है उसको follow करने के लिए ज़्यादातर follow ही करते हैं क्योंकि इसके पास दूसरा option नहीं होता है. So no matter how important or welfare oriented are policies, कितनी भी वेलफेयर ओरिएंटेड पॉलिसी हो, कितनी भी अच्छी भी पॉलिसी बनाई जाए, सो लॉज पॉलिसीज लॉज प्लानिंग द इफ दे आर नॉट इफेक्टिवली इम्प्लीमेंटेड, जित बहुत ही अच्छा प्लान बनाया है, पॉलिसीज बनाई हैं, बहुत से अच्छे कानून बनाए हैं, बट इफ दे आर नॉट इम्प्लीमेंटेड वेल, अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट किए नहीं जाते हैं बाय दैट एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव, सही तरह से इम्प्लीमेंट कर नहीं करते तो उसका कोई मीनिंग नहीं रहता. दैन इज अ पर्पज इज मेड द विद द मेन पर्पज द वेलफेयर, सोशल वेलफेयर के लिए, पोलिटिकल इक्वलिटी के लिए वो प्रोवाइड किए जाते, बट इफ इट इज नॉट इम्प्लीमेंटेड वेल so that is meaningless. So that the administrative system provide the necessary backup to the executives and formulation of implementation of a policies. So ये policies plans जो planning जो किया है वो अच्छी तरह से follow हो, उसकी वजह से जो necessary backup provide किया जाते हैं administrative executives को, उसको help provide की जाती है, उसको help करने के लिए दूसरे bureaucrats, दूसरे governor officers appoint किए जाते हैं कि ये जो policies है वो अच्छी तरह से social welfare के लिए use की जाए. So which are that? Look in. So expert and professional efficient and experienced public servants in the field foreign relations. So there are the other persons who are very experienced and the persons who are very powerful in that subjects. Experienced persons, they are appointed in various departments. As an administrative executive, they are appointed in various departments. In public service department, like in the field of foreign relations, defense, security forces, international trade and commerce, nuclear energy, energy production, nuclear energy, energy productions, distributions, banking, insurance, foreign exchange are the backbone of a government. And so these points here, these are the parts of these are the departments which are the backbones of a government. And उसकी जो rules, regulation, policy है बहुत ही अच्छी होनी चाहिए. ये जो उसकी policies है ये खराब हो जाएगी, that is not benefit for that government. गवर्नमेंट के लिए और देश के लिए और स्टेट्स के लिए, राज्य के लिए वो अच्छा नहीं होगा. तो उसके लिए एक इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन की जरूरत होती है. लाइक सम अदर पीपल्स आर ईच एंड एवरी डिपार्टमेंट दैट पीपल्स आर अपॉइंटेड, पब्लिक सर्वेंट्स आर अपॉइंटेड एक्सपीरियंस, दे हैव अ लॉट्स ऑफ एक्सपीरियंस रिगार्डिंग दैट डिपार्टमेंट. लाइक कलेक्टर इज अपॉइंटेड डिस्ट्रिक्ट लेवल के लिए, कलेक्टर होता है और उसकी जो ऑफिस होती है डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो ऑफिसर्स कलेक्टर की, उसको जिला सेवा सदन के अंदर होती है. जिला सेवा सदन जो होता है दैट इज, और उसके अंदर बहुत सारी दूसरी भी ऑफिसेस होती है जो कलेक्टर को हेल्प करने के लिए. And their expertise knowledge, collector has lots of knowledge, they have lots of experience, administrative insight, broad experience, that predications, their administrative efficiencies, बहुत सारी अच्छी तरह से administration कर सकते हैं, control कर सकते हैं, and them to carry out administrative very effectively. So as a collector से वो बहुत अच्छी तरह से, जो collector के साथ दूसरे भी officers होते हैं, they can carry out the administration very effectively. From the organs of a government, the state executive acts then brains behind the welfare. State executives, so that state executives the works brain behind the welfare. Welfare बहुत अच्छी policy बनाने का काम executives department करते of the people there. And whereas the administrative executive is like the limbs, it is like the limbs pair जो legs होते हैं उसके उस तरफ है. उसके बिना administrative executive के बिना political executive exist नहीं कर पाते. They need, so political executives को administrative executive की ज़रूरत है, administrative को political की ज़रूरत है. So they must have a amicable good relationship between political executive and administrative executive. So दोनों के बीच में अच्छे संबंध हो गए, अच्छे relation हो गए तो ही अच्छी तरह से काम चल सकता है. Otherwise it smooth administration, effective administration cannot be carried out. That is one of our, so the amicable relation between political and administrative executive is a prerequisite for the smooth governance of our state. अच्छी तरह अगर political executive ने policies plan बना दिया, administrative executive अच्छी तरह से implement नहीं कर रहा है, आधा किया सही तरह से कर रहा है नहीं कर रहा है, तो that creates a problem. Smooth governance के लिए, smooth administration के लिए, effective administration के लिए
ये सही तरह से नहीं होगा. सो दे मस्ट बी हैव अ गुड रिलेशन बिटवीन पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव, के लिए अच्छा रिलेशन होना जरूरी है. नाउ अनदर, द पावर्स एंड इन्फ्लुएंस ऑफ अ गवर्नमेंट इज बिकमिंग मोर सेंटर्स इन द ब्यूरोक्रेसीज. सो मोस्ट ऑफ द पावर्स दे वेस्टेड टू द ब्यूरोक्रेसी, दे लुक आउट रिगार्डिंग द एडमिनिस्ट्रेशन. सो समटाइम्स द ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी दे यूज द पावर्स देयर एंड समटाइम्स इट बिकम वेरी प्रॉब्लमेटिक फॉर द पीपल देयर. सो लाइक सम एविल्स आर प्रेजेंट इन अ ब्यूरोक्रेसी विच आर द एविल्स. नेपोटिज्म मीन्स दे फेवर द फैमिली मेम्बर्स, अपने फैमिली मेम्बर का ही काम करते हैं, जो जान पहचान वाले उसके लिए वो काम करते हैं, दूसरे को उसके लिए दूसरा का जो काम नहीं करेगा और दूसरे के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे. नेपोटिज्म, द करप्शंस, वी नो वेरी वेल रिगार्डिंग द करप्शंस, डिसऑनेस्टी, द ब्यूरोक्रेट्स, द गवर्नमेंट ऑफिसर्स, दीज आर द एविल्स विच प्रेजेंट इन द गवर्नमेंट ऑफिसर्स. गवर्नमेंट ऑफिसर्स वो आर द पावरफुल मैन, डिसऑनेस्ट, पैसे ले लेते हैं और काम करते हैं, डिसऑनेस्ट होते हैं, इनएफिशिएंसी एज के साथ उसकी इनएफिशिएंसी है, बहुत अच्छी तरह से काम नहीं कर पाते, मिसकंडक्ट, सही काम करते नहीं करते, एस्केपिज्म, काम करने के लिए छोड़ देते, काम नहीं करते उस हिसाब से एस्केपिज्म, दिज आर सम ऑफ द एविल्स ऑफ अ ब्यूरोक्रेसी. सो वी नीड टू कंट्रोल दिस एविल्स. उसके लिए लोकपाल और लोकयुक्त इज नीडेड. लोकपाल मीन्स दैट इज अवेयरनेस ऑफ पीपल इज रिक्वायर्ड, कि सही तरह से काम कर रहे हैं कि नहीं. सो अवेयरनेस इन द पीपल एंड मस्ट हैव द इंफॉर्मेशन इन द पीपल देर. सो दस टू स्टॉप दिस करप्शन, टू स्टॉप दिस ब्यूरोक्रेसी इन द गुजरात, दैट करप्शन इन द गुजरात, गुजरात स्टेट गवर्नमेंट हैज स्टार्टेड एंटायर सेपरेट डिपार्टमेंट. गुजरात स्टेट के अंदर एक सेपरेट डिपार्टमेंट शुरू हुआ है, उसका है एंटी करप्शन ब्यूरो. लोग उसके अंदर कंप्लेन कर सकते हैं इफ़ दे फाउंड नेपोटिज्म, करप्शन, सम प्रॉब्लम दैट इन द जो गवर्नमेंट ऑफिसर सही तरह से नहीं काम करते हैं, और दे डिमांड द करप्शन, पैसे की डिमांड करते हैं आपका काम करने के लिए. सो यू कैन टेक द हेल्प ऑफ एंटी करप्शन ब्यूरो. टॉल फ्री नंबर इज गिवन 1800-233-4-4x4. सो दिस आर द, यू कैन डायल ऑन दिस नंबर फॉर द एंटी करप्शन ब्यूरो. जो एंटी करप्शन ब्यूरो टेक द सर्टेन स्टेप टू स्टॉप द करप्शन एंड पीपल कैन कॉन्टेक्ट द नंबर देर गिवन द. ओके, सो दिस आर द इन्फॉर्मेशन अबाउट द स्टेट एग्जीक्यूटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव वी डिड डिस्कस, चीफ मिनिस्टर्स एंड द गवर्नर्स. एंड इफ यू हैव एनी क्वेरीज यू कैन कमेंट मी, लाइक द वीडियोज एंड कमेंट इट एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स. ओके, द एक्सरसाइज विल बी अवेलेबल वेरी शॉर्टली, वन वीडियो स्टिल रिमेनिंग रिगार्डिंग local self governance. After local self governance I will publish that exercise. Thank you. Jai Hind.